बहुत समय पहले एक छोटे से गांव में नन्हा राजा रमन रहता था। रमन सिर्फ 7 साल का था, लेकिन वो बहुत बुद्धिमान और दयालु था। उसका महल एक सुंदर जंगल के बीच में था, जहां पेड़, फूल और रंग बिरंगे पक्षी रहते थे। महल के पास एक जादुई तालाब था, जिसकी कहानियां गांव में बहुत मशहूर थीं। कहा जाता था कि इस तालाब में एक खास जादू है। जो भी दिल से कोई इच्छा मांगेगा, उसकी इच्छा पूरी हो जाएगी। लेकिन एक शर्त थी, वह इच्छा सिर्फ सच्चे दिल वालों की ही पूरी होती थी। रमन को इस तालाब के बारे में बहुत कुछ सुना था, लेकिन उसने कभी खुद जाकर तालाब को देखा नहीं था। एक दिन रमन ने सोचा, क्यों ना आज मैं खुद उस तालाब को जाकर देखूं। वो अपने छोटे प्यारे घोड़े सोनू पर सवार होकर जंगल की ओर चला। रास्ते में उसने चिड़ियों की चहचहाहट सुनी और पेड़ों से गिरे फल उठाए। चलते चलते रमन जादुई तालाब के पास पहुंचा। तालाब की पानी की लहरें बहुत सुंदर थीं और तालाब के किनारे बहुत सारे सुंदर कमल के फूल खिले थे। रमन तालाब के पास बैठ गया और सोचने लगा, मैं किस चीज की इच्छा मांगूं। कुछ देर तक सोचने के बाद उसने अपने दिल से एक इच्छा मांगी, काश मेरे गांव के सभी लोग हमेशा खुश रहें और उनके पास खाने के लिए पर्याप्त खाना हो। जैसे ही रमन ने यह इच्छा मांगी, तालाब में हल्की सी लहर उठी और तालाब के पानी में एक सुंदर परी प्रकट हुई। परी ने मुस्कुराते हुए कहा, रमन, तुम्हारी इच्छा बहुत नेक है। तुमने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, बल्कि अपने गांव के लिए सोचा। इसीलिए तुम्हारी इच्छा जरूर पूरी होगी। परी ने अपनी जादुई छड़ी घुमाई और एक चमकदार रोशनी पूरे तालाब में फैल गई। अब तुम्हारे गांव में कभी कोई भूखा नहीं रहेगा और सभी लोग हमेशा खुश रहेंगे, परी ने कहा। रमन बहुत खुश हुआ और परी को धन्यवाद दिया। वह तेजी से सोनू के साथ गांव की ओर वापस चला। जब वह गांव पहुंचा, तो उसने देखा कि गांव के हर घर के बाहर ताजे फल और सब्जियों के ढेर लगे हुए थे। सभी लोग हंसते हुए एक दूसरे के साथ खाना बांट रहे थे। गांव में चारों तरफ खुशियां थीं और सभी लोग नन्हे राजा रमन की तारीफ कर रहे थे। रमन ने सोचा, सच्चे दिल से की गई इच्छा हमेशा पूरी होती है। उस दिन से रमन हर रोज तालाब के पास जाता और वहां शांति से बैठकर अपने गांव के लोगों की खुशी के लिए धन्यवाद करता। अब वह जानता था कि सच्ची खुशी दूसरों की मदद करने में है। और इस तरह नन्हा राजा रमन और उसका गांव हमेशा खुश और संपन्न रहे।